ये ट्रेन का रिमोट है एसी का। ये ट्रेन की 2 टन एसी है और हम आए चेक करने के लिए एसी को। इसके बाजू में लगी डाइकिंग की एसी ये, और हम चेक करेंगे अभी ढक्कन खोल के इसको कुछ सेकंड में। ये ट्रेन का एसी, ढक्कन खोला मैंने और चेक किया तो इसका कॉन्टेक्टर का पूरी वायरिंग जली है और इसमें कैपेसिटर इसका हाई एम्स ले रहा है, तो इसीलिए हम लोग ने इसका कैपेसिटर बाद में चेंज किया है। मैं आगे की वीडियो नहीं बना पाया क्योंकि कस्टमर सामने था, इसकी वजह से, और वीडियो को आधा ही अधूरा क्लिक करके